तो गाइज फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। तो यह मेरे पास देखिए हीरो कंपनी का पाइसन एक्स प्रो BS3 बाइक है। ये पुराना ही मॉडल है, BS3 मॉडल है हीरो कंपनी का पाइसन एक्स प्रो। और इस बाइक का क्लाइंट का कहना है कि टाइमिंग चेंज कर देता है और 10 से 15 रोड में इंजन का साउंड फिर सेम हो जाता है। कि इंजन से एक अजीब सा झरझराने का साउंड सुनाई देता है, जो कि आपको इंजन स्टार्ट करके थोड़ा साउंड सुना। देखिए देख ले कि इंजन से किस तरह से झरझराहट का साउंड, इंजन अजीब सा इंजन से साउंड आ रहा है, घर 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 इंजन से साउंड आ रहा है। इसके लेकर क्लाइंट का कहना है कि हम 2 बार टाइमिंग चेन इसका चेंज कर दिए हैं, उसके बाद कुछ दिन में फिर से वही साउंड आ रहा है। तो चलिए फटाफट से उसको हम ओपन करके देखते हैं कि एक्चुअल में इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, जिसके लेकर टाइमिंग चेंज कर देता है और उसके बाद भी कुछ दिन के बाद इंजन से झरझर झरझर घर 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 का इंजन से काफ़ी ज़्यादा साउंड आने लगता है। इसके लिए फटाफट से बाइक का फ्यूल टैंक को ओपन करने पर टापर कवर को ओपन करना पड़ेगा, उसके बाद मैग्नेट असेंबल को ओपन करना पड़ेगा, बाइक से इंजन ऑयल बाहर निकालना पड़ेगा। चलिए फटाफट से प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। इससे पहले आप लोग नॉलेजेबल कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। चलिए फटाफट से हम बाइक का मैग्नेट कवर को ओपन कर लेते हैं। एक्स प्रो बाइक का हमने मैग्नेट कवर को ओपन कर लिया। सबसे पहले बात यहाँ पे देखिए बॉन्ड का जो यहाँ पे यूज किया है ना, देखिए किस तरह से बिल्कुल बेकार से लग रहा है। काफ़ी अधिक मात्रा में सबसे पहले बॉन्ड का यूज किया है, जो कि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। बॉन्ड इतना ज़्यादा कभी भी इंजन के अंदर यूज नहीं करना चाहिए। उसके बाद हमने टापर कवर को ओपन किया, जस्ट उसके बाद टाइमिंग चेन यहाँ देखिए कितना ज़्यादा ढीला है। क्योंकि क्लाइंट का कहना है कि टाइमिंग चेन 2-3 मंथ पहले चेंज किया और टाइमिंग चेन यहाँ से काफ़ी ज़्यादा ढीला हो गया और इंजन से काफ़ी ज़्यादा घर का साउंड आ रहा है। तो अब यहाँ से सबसे पहले मैग्नेट को ओपन करेंगे, उसके बाद देखते हैं कि यहाँ पर टाइमिंग चेन का एडजस्टिंग कितना पॉइंट पे है। तो फ्रेंड देखिए बाइक का तो हमने मैग्नेट वगैरह को ओपन कर लिए। जस्ट उसके बाद बात करें तो बार बार जो टाइमिंग चेन खराब हो रहा है इस एक्स प्रो बाइक में, खराब होने का एक ही रीजन है कि देखिए मैकेनिक क्या करता है, इसमें टाइमिंग चेन डाल देता है, लेकिन टाइमिंग चेन को किट नहीं चेंज करता, नहीं इसका रोलर गार्ड वगैरह चेंज करता है। इसके वजह से देखिए यहाँ पे छोटा वाला रोलर गार्ड जो यहाँ पे है, जिसका कंडीशन देखिए इसके अंदर बिल्कुल भी दांता नहीं, इसका बैन बच गया है। उसके साथ एक रोलर गार्ड बड़ा वाला यहाँ पे लगा है, जो कि इसका देखिए आपका चुम्बर निकल गया। देखिए रोलर गार्ड घिस करके बिल्कुल कट चुका है, लोहा से टच कर रहा है, आप यहाँ पे देख रहे हैं। चलिए इसको तो फटाफट हम 10 mm बोल्ट को इसको ओपन करेंगे तो ये पार्ट बाय पार्ट ओपन हो जाए, क्योंकि आप यहाँ पे देखिए इसका कौन कंडीशन में देखिए कट करके बाहर निकल गया और ये लोहा से टकरा रहा था टाइमिंग चेन, जिसके लेकर इंजन से काफी घर घर का साउंड आ रहा है और इसी के वजह से बार बार टाइमिंग चेन ढीला हो रहा है। जब भी आप बाइक का टाइमिंग चेन रिप्लेस करते हैं, चाहे हीरो का स्प्लेंडर या पाइसन प्रो है, HF डिलक्स है, CD डिलक्स या एक्स प्रो है, उन सब में आप ज्यादातर करके टाइमिंग चेन किट असेंबल डालिए। इससे क्या होगा कि जल्दी आपका टाइमिंग चेन से साउंड नहीं आएगा। एक यहाँ पे बिल्कुल बड़ा वाला रोलर गार्ड लगता है, वो भी इसका खराब ही होगा। तो चलिए फटाफट से सभी को हम ओपन कर लेते हैं, उसके जस्ट बाद आपको दिखलाएंगे टाइमिंग चेन किस तरह से खराब है। प्रूफ बतला रहे, देख सबसे पहले तो टाइमिंग चेन जिसको कैम चेन बोलते हैं, फ्रंट वाला ऊपर वाला स्पॉकेट हो गया, ये बड़ा वाला रोलर गार्ड हो गया। एक यहाँ पे छोटा वाला रोलर गार्ड लगता है, ये इसका टेंशनर पत्ती हो गया और ये इसका पुश रॉड पंप हो गया, इसका स्प्रिंग है, इसको ऑटोमेटिक टाइट करके रखता है। और ये इसी तरह से जब टाइमिंग चेन ढीला होता है तो इस तरह से ऑटोमेटिक टाइट होता रहता है। बट ये छोटा वाला जो रोलर गार्ड है, इसका आप कंडीशन देखिए किस तरह से बिल्कुल घिस गया, इसके ऊपर दांता नहीं है। उसके बाद भी मैकेनिक क्या करता है, सिर्फ और सिर्फ का टाइमिंग चेन चेंज करके छोड़ देता था। उसके बाद ये एक रोलर गार्ड एक्स प्रो में ये भी लगा रहता है, जो कि यहाँ पे रहता है कुछ इस तरह से। और इस रोलर गार्ड के ऊपर वाला कॉलर ये आप देखिए किस तरह से छोटा वाला रोलर गार्ड घिस गया है, जो कि इसके ऊपर बिल्कुल भी रबर नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इसका लोहा बच गया। उस लोहा भी इसका घिसते घिसते बिल्कुल बुरी तरह से घिस गया है, जिसके लेकर इंजन से बार बार घर का काफी ज्यादा साउंड आ रहा था। उसके साथ साथ टाइमिंग चेन बार बार खराब हो रहा था। फुल इसका जो टाइमिंग चेन असेंबल किट है उसको रिप्लेस करेंगे और साउंड जो है 100% रिप्लेस हो जाएगा। तो आप लोग वीडियो में अंत तक रहिए, वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिए। मेरे पास नया टाइमिंग चेन किट असेंबल है, जिसका प्राइस 510 रुपया, लेकिन इसका पैकिंग जो है 2022 का है, अभी तो 2024 आ गया, तो पुराना ही MRP है। और ये इसका पार्ट नंबर, आप चाहे तो पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए उसको फटाफट से पहले हम ओपन कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखलाते हैं इसमें मिल क्या क्या रहा है। अब ये रोलर गार्ड देखिए और ये रोलर गार्ड देखिए, देखिए दोनों में कितना ज्यादा डिफरेंट है। तो कैसे नहीं टाइमिंग चेन से साउंड आएगा, घर घुर का साउंड है। क्योंकि देखिए टाइमिंग चेन का छोटा वाला रोलर गार्ड देखिए, नया रोलर गार्ड देखिए घिस करके किस तरह से हो गया है। इसी की वजह से मेन इंजन से घरघराहट का जो साउंड आ रहा था, टाइमिंग चेन से बार बार साउंड आ रहा था, मेन यही रोलर गार्ड के घिसने की वजह से। दूसरा हो गया ये रोलर गार्ड अभी देखिए काफी सॉफ्ट है और ये रोलर गार्ड देखिए काफी हार्ड हो गया है, इसके वजह से भी इंजन से घरघराहट का साउंड आएगा। जस्ट उसके बाद बात कर ले तो एक ये रोलर गार्ड है और ये रोलर गार्ड देखिए दोनों घिस करके कौन कंडीशन में चला गया है। इसका देखिए घिस करके क्या हो गया, और ये नया वाला रोलर गार्ड है
तो मेन इसी सब को घिसने की वजह से इंजन से इतना ज्यादा घरघराहट का साउंड आ रहा था। जस्ट उसके बाद एक यहाँ पे टाइमिंग चेन है जिसको कैम चेन बोलते हैं, एक ये फ्रंट स्पॉकेट है, एक ये उसका पुश रॉड है, जस्ट एक इसके पुश रॉड का रबर है, इसका पुश रॉड स्प्रिंग भी है। तो चलिए फटाफट से इसको सेटिंग कर लेते हैं। मेन आप इस स्पॉकेट को देखिए ना भाई, दोनों को कितना ज्यादा घिस गया है। टाइमिंग चेन रिप्लेस करने के लिए सबसे पहले क्या करें, क्रैंक पे यहाँ पे एक जो मैग्नेट चाबी दिया है कट है, इसको कर लेंगे हम ऊपर में टॉप की सेंटर में। देखिए जैसे कि यहाँ पे इसको हम सेंटर कर लिए, अभी हो गया क्रैंक हमारा टॉप सेंटर में। जस्ट उसके बाद केम को यहाँ पे कट लगा, इसको हम कर लेंगे ऊपर। जस्ट उसके बाद टाइमिंग चेन है, इसको हम क्या करेंगे, इसके अंदर डाल देंगे। ये रहा हमारा टाइमिंग चेन आ गया यहाँ पे, देखिए टाइमिंग चेन यहाँ पे आ गया। जस्ट उसके बाद क्या करना है आपको, बड़ा वाला जो रोलर गार्ड है, इस रोलर गार्ड को आपको यहाँ पे डालना है। देखिए इस तरह से डालना है और इसको लाना है ब्लॉक के बीचों बीच में। ऊपर यहाँ पे सेंटर मिल गया। अब एक इस तरह का बोल्ट है, इस बोल्ट को यहाँ पे क्या करना है, टाइट कर देना है ताकि रोलर गार्ड जो बड़ा वाला हो गिरे ना। फ्रेंड्स देखिए नीचे में तो हम क्रैंक को पोजीशन कर लिए, इस पोजीशन में क्रैंक को रखना है। जस्ट उसके बाद केम को आपको कट वाला को आपको इसको सेंटर में रखना है। उसके बाद टाइमिंग स्पॉकेट आप चाहे तो नया वाला भी फिट कर सकते हो और पुराना फिट कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे नया टाइमिंग स्पॉकेट फिट करूंगा और ये पोजीशन आपको इस बीचों बीच में रखना है। चलिए इसको फटाफट से हम सेटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए टाइमिंग को हमने परफेक्ट सेटिंग कर लिया। अब थोड़ा आपको नजदीक से दिखला रहा है, क्रैंक को आपको इस कट वाले को इसके सेंटर रखना है, बीचों बीच आपको यहाँ पे रखना। जस्ट उसके बाद टाइमिंग स्पॉकेट को यहाँ पे एक ऊपर वाला 10 mm बोल्ट है, इस बोल्ट को मैं यहाँ पे जो पॉइंट बना हुआ है, तो आप इस केम को इसको सेंटर करके आपको टाइमिंग स्पॉकेट को परफेक्ट सेटिंग कर लेना। जस्ट उसके बाद यहाँ पे देखिए टाइमिंग स्पॉकेट में दो कट लगा है, यहाँ पे एक यहाँ पे लगा, जस्ट एक यहाँ पे लगा। ये दोनों का आपको आमने सामने सेंटर करके रखिए। तो एक्स प्रो है या फिर ड्रीम युगा है, ड्रीम न्यू है, इन सब में आप इस ट्रिक का यूज करके टाइमिंग चेन प्रॉपर सेटिंग कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत नहीं होगा, बिल्कुल आसानी से आप टाइमिंग चेन परफेक्ट तरीका से सेटिंग कर लीजिएगा। मेन जो आपको करना है काम वो नीचे में करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए अभी टाइमिंग चेन कितना ज्यादा ढीला है। तो पहले अभी हम यही रोलर गार्ड फिट करेंगे। जो यहाँ वाला पहले क्या था, घिस गया था, बिल्कुल बुरी तरह से घिस गया था, इसका बैंड बच गया था। इस रोलर गार्ड के अंदर में इस तरह का एक बूस्ट लगेगा, जो कि आपको कुछ इस तरह से बूस्ट डाल देना है। जस्ट उसके बाद एक आपको इस तरह का 10 mm बोल्ट मिलेगा, तो इस बोल्ट पर आपको इसको टाइट कर देना है। यहाँ पे देखिए इस एक रोलर गार्ड हम प्रॉपर सेटिंग कर ले। अब उसके बाद नट टाइट करने के बाद ये चीज आपको चेकअप करना है कि मूव कर रहा है प्रॉपर या नहीं। देखिए प्रॉपर मूव कर रहा है, बोल्ट को फिर से टाइट कर लिए। अब जस्ट उसके बाद ये आ जाता है एक टेंशनर पत्ती, जो कि ये प्रॉपर सही है, तो इसको अभी रिप्लेस नहीं करना है। मैं बिल्कुल रोलर गार्ड लगा, इस रोलर गार्ड को आपको यहाँ पे सेटिंग करना। देखिए ऐसे से देखिए प्रॉपर हम सेटिंग कर ले। अब जस्ट इसके बाद यहाँ पे आपको इसको टाइट कर देना है। तो टाइट करने के लिए यहाँ पे देखिए बिल्कुल मोटा वाला बूस्ट दिया है, इस बूस्ट को आपको यहाँ पे सेटिंग कर देना है। जस्ट उसके बाद एक आपको 10 mm का यहाँ पे बोल्ट टाइट करना है, जो कि कुछ इस तरह का आपको बोल्ट मिलेगा। इस बोल्ट को आपको यहाँ पे टाइट कर देना है। बिल्कुल सिंपल है इसका टाइमिंग चेन फिट करना, आसानी से हम टाइमिंग चेन को प्रॉपर सेटिंग कर ले। इस नट को टाइट करने के बाद एक बार आपको टेंशनर पत्ती को ये चीज जरूर चेकअप करना है कि प्रॉपर ये मूव कर रहे थे। यहाँ पे देखिए प्रॉपर ये मूव कर रहा है। अब देखिए ये है पुश रॉड पंप, जो कि टाइमिंग चेन को टाइट करके रखता है। ऑटोमेटिक एडजस्टर लगा हुआ है, इसको टेंशनर पत्ती बोल सकते हैं। और ये पुश रॉड है, इसके जस्ट उसके बाद इसमें एक पुश रॉड रबर लगता है। इस रबर को आपको यहाँ पर डालना है। रबर को इस तरह से हम डाल दिए, जो कि किट में ही मुझे मिला था पुश रॉड पंप। इसको हम यहाँ के अंदर से यहाँ से सेटिंग करेंगे नीचे से। क्या करना, ये है पुश रॉड पंप स्प्रिंग, जो कि ये भी नया है। स्प्रिंग आपको बिल्कुल सॉफ्ट डालना, बिल्कुल सॉफ्ट स्प्रिंग डालना, हार्ड स्प्रिंग बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब उसके बाद इस बोल्ट को हम यहाँ पर टाइट कर देंगे। अब क्या करेंगे, हम इस बोल्ट को यहाँ पर टाइट करेंगे, जो कि इसके अंदर एक बेंजो वाशर लगा है। इस वाशर को चेकअप करके इस बोल्ट को हम यहाँ पे प्रॉपर टाइट कर देंगे। देखिए तो फ्रेंड देखिए आप यहाँ पे थोड़ा नया वाला इंजन ऑयल डाल करके भी टाइमिंग चेन को टाइट कर सकते हैं, या नहीं तो आप टोटल पार्ट फिट करने के बाद बाइक को स्टार्ट कीजिएगा। तो इस बोल्ट को ढीला करके यहाँ से एयर निकालिएगा, तो प्रॉपर यहाँ से एयर निकल जाएगा और टाइमिंग चेन टाइट हो जाएगा। फिलहाल मैं क्या करूंगा, इस बोल्ट को ही ढीला करके एयर निकालूंगा। यहाँ पर नया वाला इंजन ऑयल डालने की कोई भी जरूरत नहीं है। चलिए फटाफट से हम जिस तरह से ओपन किया मैग्नेट वगैरह को उसी तरह से प्रॉपर सेटिंग कर लेते हैं। जस्ट उसके बाद आपको स्टार्ट करके दिखलाएंगे। देखिए बाइक का हम सभी पार्ट को प्रॉपर यहाँ पर सेटिंग कर लिया। अब चलिए इग्निशन ऑन करके हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए हमारा वाव यार, देखिए स्टार्ट हो गया, काफी प्यारा साउंड है। अभी हम क्या करें, यहाँ से जो आपको बोल्ट दिखलाए थे यहाँ पे जो 8 mm का था, उस बोल्ट को थोड़ा यहाँ से हम ढीला करके बाहर निकाल लेंगे और यहाँ से एयर निकालेंगे, ताकि टाइमिंग चेन प्रॉपर टाइट हो जाएगा। चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए इंजन ऑयल यहाँ से बूंद बूंद करके बाहर निकलना है। इसके अंदर से जो भी एयर था प्रॉपर बाहर निकल गया। अब उसको इंजन ऑयल बाहर निकलते ही आवर में इस बोल्ट को आपको यहाँ पर टाइट करना है।
बोल्ट को हम प्रॉपर टाइट कर देते हैं। काम जो है मेरा फाइनली कंप्लीट हो चुका है, बढ़िया से एयर वगैरह बाहर निकाला। अब चलिए हम स्टार्ट करके प्रॉपर साउंड सुना रहे हैं। अब देखिए इंजन का साउंड नया जैसा होगा, मस्त मोला मक्खन साउंड निकल रहा है। देखिए तो आप देख लिए इंजन का साउंड प्रॉपर नया जैसा हो गया। तो जब भी आप बाइक का टाइमिंग चेंज करते हैं उस टाइम टाइमिंग चेंज फुल असेंबल चेंज कीजिए, क्योंकि आपको लाइव प्रूफ दिखलाए थे किस तरह से छोटा छोटा जो रोलर गेट सब लगा टोटल कट चुका था। बाइक का जो बैन बच गया था इंजन का, जिसके लगा इंजन से घर का काफी ज्यादा साउंड आ रहा था। अगर आपको बाइक के रिलेटिव कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो आप उनसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और इस बाइक का फुल इंजन कैसे असेंबल किया जाएगा, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा या आई बटन में मिल जाएगा, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।